तो मैं आपको तुम्हें दिखाऊंगा, मेहनत करनी चाहिए, लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए। एक हमारा दोस्त है ये देखो हमको मना करता है वीडियो बनाने को, लेकिन हम फिर भी हिम्मत नहीं हारेंगे। ये हमको गाली देता रहता है कि कुछ नहीं होगा यूट्यूब से, लेकिन हम मेहनत नहीं छोड़ेंगे, हम करते रहेंगे। गाइस देख सकते हैं आप, हमने ये शर्ट बनाया है, देखो ये, बताओ कैसा लगा है गाइस।